क्या हो अगर तुम धरती में एक ऐसे छेद में कूद सको जो पूरी धरती को पार करता हो? सबसे पहले गुरुत्वाकर्षण तुम्हें नीचे खींचेगा और तुम बहुत तेज हो जाओगे। जब तक तुम धरती के कोर तक पहुंचोगे तब तक तुम्हारी रफ्तार 28,000 किलोमीटर प्रति घंटे से ज्यादा होगी। लेकिन इसमें ट्विस्ट ये है, जब तुम दूसरी ओर ऊपर जाओगे तो गुरुत्वाकर्षण तुम्हें धीमा कर देगा। तुम सतह से थोड़ा पहले रुक जाओगे और फिर वापस नीचे गिरोगे, और ऐसा बार बार होता रहेगा। आखिरकार हवा का प्रतिरोध तुम्हारी गति को धीमा कर देगा, जब तक कि तुम धरती के बीचों बीच तैरते हुए फंस न जाओ।